Hello, my cuties. How are you all? I hope you all are good. So, children, today is your Happy Faces English handwriting day. Today, we are going to learn how to write letter I. And I says E. This is an iguana. So, let's learn how to write Mama I and Baby I. Let's start. यहाँ पे आई जो है, जो मामा आई है, इसको बनाने के लिए कितने स्टेप्स चाहिए? वी नीड 3 स्टेप्स. नंबर 1 स्लीपिंग लाइन, नंबर 2 स्टैंडिंग लाइन एंड नंबर 3 इज अगेन स्लीपिंग लाइन. ओके, सो लेट्स स्टार्ट. मेक अ स्लीपिंग लाइन, सेंटर में एकदम स्टैंडिंग लाइन, देन अगेन स्लीपिंग लाइन. ये जो स्लीपिंग लाइन है, देखो दोनों साइड से इक्वल होनी चाहिए. ऐसा नहीं कि आप एक लाइन लंबी बना दो, फिर स्टैंडिंग लाइन बनाओ और दूसरी लाइन छोटी बना दो. ये रॉन्ग हो जाएगा. आपको कैसे बनाना है? 1 स्लीपिंग लाइन, अगेन 1 स्टैंडिंग लाइन, और फिर ये जो स्लीपिंग लाइन दो इक्वल होनी चाहिए. सो नाउ कम टू द सेकेंड वन इज बेबी आई. इसमें सिर्फ 1 स्टेप है. क्या आपको क्या बनाना है? स्टैंडिंग लाइन. लुक एट हियर. ये इन तीनों लाइन में से सबसे छोटे में बनाना है. मेक अ स्टैंडिंग लाइन और उसके ऊपर एक छोटा सा डॉट. ये जो ब्लू लाइन है, उसमें सबसे नीचे वाली लाइन में एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन और एक डॉट. दिस इज मामा आई and this is baby I. Okay children, so do practice of it. This is mama I and this is baby I. Take care. Bye bye.